ये जो पीसी बिल्ड लेके आया हूँ इंटेल का i5 है 10400 प्रोसेसर और साथ में ही 4 GB का ग्राफिक्स कार्ड है 80 रेडियन का। प्राइस जो होने वाला है पॉकेट फ्रेंडली होने वाला है और काम जो है बिल्कुल दमदार होने वाला है। और क्या क्या कंपोनेंट्स हमने इसमें यूज किया बताना है। इंटेल की तरफ से आने वाला i5 प्रोसेसर 10400 प्रोसेसर है इसके अंदर में। मदरबोर्ड की जो बात करते हैं MSI की तरफ से आने वाला 510 MB मदरबोर्ड है इसके अंदर में। रैम की जो बात करते हैं क्रूसियल की तरफ से आने वाला 16 GB रैम है इसके अंदर में। SSD की जो बात करते हैं 500 GB सीगेट SSD हार्ड ड्राइव है इसके अंदर में। पावर सप्लाई की जो बात करते हैं जेब्रॉन की 500 वाट पावर सप्लाई और साथ में ही 550 4GB ग्राफिक्स कार्ड 80 रेडियन से आने वाला 5 पंखे वाला कैबिनेट है इसके अंदर। और मात्र इसका जो प्राइस होने वाला है 25,900 प्राइस होने वाला है।